الدين الخالص. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال الله تبارك وتعالى: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. میں شکر گزار ہوں جمعیت اہل حدیث مدن پورہ کے ذمہ داران کا کہ بنارس کی مدن پورہ کی اس مسجد میں میرے اس خطاب کا اہتمام کیا گیا، جو میرے لیے پہلا اتفاق ہے۔ قرآن و سنت کی روشنی میں کل مسجد طیب شاہ میں اللہ رب العالمین کی قدر و منزلت، اس کی وحدانیت اور اس کی توحید کے تصور اور ہماری ذمہ داریوں کے بارے میں تھوڑی سی گفتگو کی گئی تھی۔ میں چاہتا ہوں کہ اسی مناسبت سے مسلمانوں کا دوسرا بنیادی عقیدہ اور دوسری بنیادی ذمہ داری، جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کی ذمہ داری ہے، اس پر بھی تھوڑی سی روشنی ڈالی جائے۔ علماء کرام نے توحید کو جہاں تین قسموں پر تقسیم کیا ہے، وہیں بہت سارے علماء کرام ایسے بھی ہیں جنہوں نے توحید میں چوتھی قسم کا اضافہ کر کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام، آپ کی عظمت، آپ کی اتباع اور آپ کی پیروی کے بارے میں مکمل وضاحت فرمائی ہے۔ ہماری جہاں ذمہ داری ہے کہ ہم اللہ رب العالمین کو اس کے رب ہونے میں تنہا اور یکتا سمجھیں، اللہ رب العالمین کو اس کی عبادت میں تنہا اور یکتا مانیں اور صرف اسی کی عبادت انجام دیں، اسی کے لیے رکوع اور سجدے کریں، اسی کے آگے جھکیں، اسی کی قرآن مجید کی تلاوت کریں، اسی کے گھر کا طواف کریں اور دعائیں کریں، کسی مشکل کی شکایت کریں، کسی کو مشکل کشا یا حاجت روا سمجھیں، تو صرف اور صرف اللہ رب العالمین کو سمجھا جائے۔ اسی طریقے سے اللہ رب العالمین کے جو نام اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں یا جو صفات قرآن مجید میں ذکر فرما دی اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن اسماء و صفات کا تذکرہ اپنی احادیث مبارکہ میں کر دیا، ان اسماء و صفات کو بلا کسی کیفیت، بلا کسی تشبیہ، بلا کسی تمثیل اور بلا کسی انکار اور توجیہ و تاویل کے تسلیم کر لینا، جہاں یہ توحید کا مکمل خلاصہ ہے، یعنی اللہ رب العالمین کی ربوبیت، اس کی الوہیت اور اس کے اسماء و صفات کا کما حقہ اعلان کرنا اور اس کے تقاضے کے مطابق اپنی عملی زندگی کو ڈھالنا۔ ان تین توحید کی قسموں کے بعد توحید کی ایک قسم توحید اتباع بھی ہے، جو ہماری خصوصی اور امتیازی صفت ہے کہ ہم اپنی زندگی میں، عبادات میں، زندگی چاہے دنیاوی امور کی ہو یا دینی امور کی، تمام کے تمام معاملات میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی توحید کو سامنے رکھ کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور پیروی کو سامنے رکھ کر کے صرف اور صرف رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کریں۔ وما آتاکم الرسول فخذوه وما نہاکم عنہ فانتہوا، یہ آیت کریمہ اسی کی تعبیر پیش کرنے والی آیت کریمہ ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا، رسول تم کو جو کچھ دے دیں اس کو لے لو، جن چیزوں سے روک دیں ان چیزوں سے رک جاؤ۔ اور یہی وجہ ہے کہ اتباع رسول، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی، آپ کی اطاعت، آپ کی فرما برداری، آپ کے طریقے پر چلنے کا مفہوم یہ ہے
कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको जो कुछ हुक्म दे दिया उसमें आपकी इताअत की जाए, जिन चीजों से रोक दिया उन चीजों से बचने की कोशिश की जाए और दूरी इख्तियार की जाए, और अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत को अंजाम देने में मिन वअन वही तरीका इख्तियार किया जाए जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको सिखा दिया, जिसको बरत करके दिखा दिया, जिसके मुताबिक सहाबे किराम ने अमली जिंदगी को इख्तियार किया, उसके मुताबिक चले। सहाबे किराम की कैफियत तो यहां तक थी कि इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला के बारे में सहाबे किराम कहते हैं कि वो सुन्नत रसूल, तरीके रसूल, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके, आपके अहकामात को इतना ज्यादा शिद्दत के साथ फॉलो करते थे, उस पर चलते थे कि देखते थे कि हमारे प्यारे हबीब जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस जगह पर पानी पिया कोशिश करते थे कि उसी जगह पर बैठें और पानी पिए। आपने कजाए हाजत और इस्तिंजा के लिए जिन मकामात और जिन जिहाद का इंतखाब किया, इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला उन्हीं मकामात पर जाकर के अपनी इन जरूरतों की तकमील करते थे। इत्तिबाए रसूल का ये आलम था कि चलने फिरने, उठने बैठने, सोने जागने, लोगों से मिलने जुलने और सारे के सारे दुनियावी उमूर अंजाम देने में इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला अन्हुमा और दूसरे बहुत सारे सहाबे किराम रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नक्काली तक करने की कोशिश और सही करते थे। तो इत्तिबाए रसूल का ये मफहूम है कि हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके पर चलें, आपने जो कुछ हुक्म दे दिया उसको बजा लाएं, जिन चीजों से रोक दिया उन चीजों से ठहर जाएं और रुक जाएं, और अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत किसी इमाम, किसी फकीह, किसी मुफ्ती या किसी अल्लामा या मुहद्दिस के तरीके पर अंजाम न दी जाए, बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस तरीके पर अंजाम दी, आपने जैसे नमाजें अदा की, जैसे कुरान मजीद की तिलावत के आदाब बताए, जैसे आप तहज्जुद और क़ियामुल लैल का एहतमाम करते थे, ज़कात के मसाइल सिखाते थे, हज बैतुल्लाह को अंजाम देते थे, अल्लाह रब्बुल आलमीन के घर का उमरा करते थे, चलते थे, फिरते थे, मिन वअन उसी तरीके से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी और अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत को उसी तरीके पर अंजाम देने की कोशिश की जाए। आज के दौर में हर मुसलमान इस बात का दावेदार है कि हम मोहब्बत रसूल के दावेदार हैं, हर मुसलमान इस बात की दावेदारी करता है कि हम सबसे ज्यादा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत रखते हैं, हर मुसलमान इस बात का दावेदार है कि हम तरीके रसूल पर चलते हैं, लेकिन उसकी निजी जिंदगी देख ली जाए, उसका चेहरा मोहरा देख लिया जाए, उसका लिबास देख लिया जाए, उसका खाना पीना देख लिया जाए, उसके यहाँ शादी ब्याह देख ली जाए, उसके तआमुलात देख लिए जाए, उसके दूसरी आदात का मुशाहिदा किया जाए, तो वो कहीं भी सीरत रसूल से करीब नजर नहीं आता, बल्कि सीरत रसूल से दूर भागता हुआ नजर आता है। तो इत्तिबाए रसूल का तकाजा ये है कि हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करें, मोहब्बत रसूल का तकाजा ये है कि हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक जिंदगी गुजारें। इमाम शाफई रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, इन्नल मुहिब्बा लिमन युहिब्बु मुतीउ लो काना हुब्बुका सादिकन लअतअतहू, इन्नल मुहिब्बा लिमन युहिब्बु मुतीउ, फरमाते हैं कि अगर तुम्हारी इताअत, तुम्हारी मोहब्बत सच्ची होती, लअतअतहू, तो तुम रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह रब्बुल आलमीन की इताअत करते, क्योंकि मोहब्बत करने वाला जिससे मोहब्बत करता है उसका मुतीउ फरमाबरदार होता है। ये कौन सी इताअत है कि हम दावा तो ये करें कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हम मोहब्बत करते हैं,
ये कौन सी मोहब्बत है कि हम ये दावा तो करें कि हम सुन्नत रसूल के मुताबिक चलते हैं लेकिन हम ना नमाजों की पाबंदी करें, न कुरान और सुन्नत की पैरवी करें, न सहाबे किराम से मोहब्बत रखें, न अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सादगी, आपका जुहद वरा, आपके सब्र तहम्मुल की जिंदगी, सीरत रसूल के मुख्तलिफ गोशों को हम इख्तियार ना करें, उसके बावजूद ये दावा करें कि हम मोहब्बत रसूल के मुताबिक और इताअत रसूल पर चलने वाले हैं, ये दावा कतअन झूठा दावा है। अगर एक मुसलमान अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का दावा करता है, और कौन सा ऐसा मुसलमान नहीं है जो दावा ना करता हो, लिहाजा अगर दावा करना है और दावे में सच्चाई के साथ मुकम्मल तरीके से खरा उतरना है तो हमको सुबह से लेकर शाम तक, शाम से लेकर के सुबह तक अपनी जिंदगी के तमाम उतार चढ़ाओ, तमाम मराहिल, तमाम मामलात, तमाम आदतें, तमाम की तमाम चीजें रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक करनी पड़ेंगी, उसके मुताबिक अपनी जिंदगी को ढालना होगा, सीरत रसूल का मुताला करना होगा। और उस नबी की पैरवी क्यों ना की जाए जिस नबी के इशारे पर चांद के दो टुकड़े हो जाते हैं, उस नबी की पैरवी क्यों ना की जाए जो नबी पैबंद लगे कपड़े पहनता है लेकिन उम्मते इस्लामिया के अकीदे में, उनके दिलो दिमाग में कहीं थोड़ा सा भी शिगाफ आ जाए या किसी अंदाज की पैबंदकारी हो जाए, दीन के मामलात में खलल वाके हो जाए तो वो बर्दाश्त नहीं करता। उस नबी की पैरवी क्यों ना की जाए जो नबी रात की तारीकी में बेदार होकर के अपनी उम्मत के लिए उम्मती उम्मती का नारा लगा करके दुआएं करता है। उस नबी की पैरवी क्यों ना की जाए जो नबी लंबे लंबे सजदे, लंबे लंबे रुकू, लंबी लंबी तिलावत, लंबी लंबी तहज्जुद की नमाजें, अल्लाह रब्बुल आलमीन से लंबी लंबी दुआएं करके रोता है, गिड़गिड़ाता है। सहाबे किराम कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे की हालत में दुआ फरमाते थे तो हम सुनते थे कि आपके मुबारक सीने से उसी तरीके की गड़गड़ाहट की आवाज उठती है जैसे कढ़ाई में कोई खाना उबाल खा रहा हो। ये सूरत हाल थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इबादत में इस कदर मशगूल पा करके जब आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला ने देखा कि आपके मुबारक पैरों में, आपके मुबारक चेहरे पर इबादत की कसरत और तवील तवील रुकू और सजदे के नतीजे में वर्म आ जाया करता है, चेहरा और पैर और हाथ सूज जाया करते हैं, तो उन्होंने फरमाया हे प्यारे हबीब जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अगले पिछले सारे गुनाह माफ फरमा दिए हैं तो आप इतना अपने आप को हलकान क्यों करते हैं, इतना परेशान क्यों होते हैं कि आपके मुबारक पैरों में वर्म आ जाता है, लंबे लंबे सजदे, रोना गिड़गिड़ाना। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अफला अकूनु अब्दन शकूरा, मैं क्या अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्रगुजार बंदा न बन जाऊं, मुझको नबी बनाया गया, मेरे ऊपर कुरान मजीद जैसी मुकद्दस किताब का नुजूल हुआ, मुझको सैयदुल अंबिया बनाया गया, मेरे फजाइल जिक्र किए गए, मुझको मकाम दिया गया, अजमत दी गई, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के इनामात जितने हैं मैं शुक्रगुजारी भी उतनी गहराई के साथ अंजाम देना चाहता हूं। उस नबी की पैरवी की बात क्यों ना की जाए जो नबी रात की तारीकी में, दिन के उजाले में अपनी बीवियों के घरों का गश्त लगाता था और उनसे सबसे पहले सवाल करता था कि क्या तुम्हारे घर में खाने के लिए, पीने के लिए कोई चीज है कि नहीं है। उम्मातुल मोमिनीन कहती थी कि नहीं, हमारे पास न खाने का कुछ है न पीने का कुछ है। तो हमारा प्यारा हबीब जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे तब मैं रोजे की नियत कर लेता हूँ और दिन भर भूखे और प्यासे रह करके शाम में खजूर और पानी पर गुजारा कर लेते थे। उस नबी की पैरवी और इत्तिबा की बात क्यों ना की जाए जिस नबी के बारे में आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला फरमाती हैं
कि हम एक बार चांद देखते थे, दोबारा चांद देखते थे, तीसरी बार चांद देखते थे, लेकिन हमारे घर में चूल्हा नहीं जलता था। सहाबे इकराम ने पूछा कि गुजारा कैसे होता था, तो फरमाया अल अस्वदैन, तीन तीन बार चांद देखते, दो दो महीना गुजर जाता, दो सियाह चीजों पर खजूर खाते और पानी पीते, इसी पर काफी काफी दिन गुजर जाया करते थे। आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला फरमाती हैं कि हमारे घर में जो गल्ला रखने के लिए ताके बनी थी वो आम तौर से खाली पड़ी रहती थी। थोड़ा बहुत जौ जो इंसान के खाने पीने के लिए काफी नहीं होता था वो उसमें रखा होता था, थोड़ा सा पकाया खा लिया, इसके अलावा कुल कायनात अनाज और गल्ले की यही थी, कोई दूसरी चीज मौजूद नहीं थी। यहां तक कि नबी आखिरुज़्ज़मा जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी वक्त आ गया, मरदुल मौत में मुब्तला हैं, बुखार ने शिद्दत इख्तियार कर ली, लोगों का सहारा लेकर के मस्जिद नबी के मुसल्ले तक जाते हैं, न बोल सकते हैं, न चल सकते हैं, न उठ सकते हैं। आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला के मुबारक पैर पर आप टेक लगा करके बैठते हैं, मुबारक सीने पर और पीठ पर टेक लगाने पर मजबूर होते हैं। सहाबे इकराम कंधे का सहारा दे करके मस्जिद नबी के मुसल्ले तक लाते हैं, लेकिन उसके बावजूद बैठ करके इमामत फरमाते हैं। सूरत हाल ये थी, मरदुल मौत में मुब्तला हैं। आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला फरमाती हैं, सही बुखारी की रिवायत है कि हमने देखा कि इस कैफियत में भी हमारे प्यारे हबीब को न कुछ खाने को मिलता है न पीने को मिलता है, तो कहती हैं कि एक जिरह रखी थी, वो जिरह उठा करके पड़ोस में रहने वाले एक इस्लाम दुश्मन यहूदी को गिरवी रख करके दो सा जौ उधार ली गई, और उसके बाद उसके जरिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए थोड़ा बहुत खाना तैयार करके और आपके आसूदगी का इंतजाम किया गया। तो उस नबी के पैरवी की दावत क्यों ना दी जाए जिस नबी के बारे में इतनी पाकीजा तालीमात कुरान और सुन्नत के अंदर, सीरत रसूल के अंदर भरी पड़ी हैं। तो उस नबी की पैरवी, उस नबी की पैरवी की दावत के लिए और उसके मतलब और मफहूम को समझाने और बताने के लिए और आपसे आजिज़ाना अपील करने के लिए कि इस मामले में मुसलमान कोताही का शिकार ना हो, सुस्ती और काहिली का शिकार ना हो, नबी के नाम पर किसी अंदाज की चोरी न की जाए, नबी के नाम पर किसी अंदाज की बिदात को इजाद न किया जाए, नबी के नाम पर दीन में कोई कोताही न की जाए, बल्कि नबी का जो हक है उस हक को मुकम्मल तरीके से अंजाम देने की कोशिश की जाए। आप देखें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अबू दाऊद की सही रिवायत है, मदीना की किसी गली में या किसी रास्ते पर निकलते हैं, देखते हैं कि अबू बकर सिद्दीक जो कि आगे चल के मुसलमानों के पहले खलीफा बनने वाले थे, जिनके बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन अमन्ना नासे अलैया अबा बकरिन, मेरे ऊपर सबसे ज्यादा एहसानात करने वाले ये अबू बकर हैं और उनके साथ इस्लाम के होने वाले दूसरे खलीफा जिनके राय की ताईद में कुरान मजीद का नुजूल होता है, जिनके बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जिस गली से ये उमर गुजर जाता है वहां से शैतान नहीं गुजर सकता, भागता है। ये उमर जिनके बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई के रब्बुल आलमीन अब उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला के जरिए दीन को इज्जत व वकार अता फरमा, और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उस दुआ को कबूल फरमाया। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकले हैं, ये दोनों आगे के दौर में होने वाले खलीफा, ये पाकीजा शख्सियत, ये दोनों मदीना की गलियों में टहल रही हैं, बेचैन हैं, परेशान हैं, बेयारो मददगार हैं, और चेहरे से महसूस किया जा सकता है कि इनके पेशानी पर शिकन पड़ी है, ये परेशान हाल हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन दोनों से दरियाफ्त किया कि तुम दोनों को
यहां गली में बेवक्त सुनसान इलाके में किसने निकाला है। उन दोनों ने फरमाया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे घर में न खाने के लिए कुछ है न पीने के लिए कुछ है, हम भूखे हैं प्यासे हैं, निकले हैं कि कोई शख्स मिल जाए और हमको खाने पीने के लिए कोई चीज पेश कर दे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कुर्बान जाएं, हमारे माँ बाप, हमारे खानदान, हमारा सारा का सारा सरमाया, हमारी तिजारत, हमारी सारी की सारी चीजें कुर्बान जाएं उस नबी ये आखिरुज़्ज़मा पर जिसने उस मौके से फरमाया था कि उस जात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, मुझको भी उसी चीज ने निकाला है जिस चीज ने तुम दोनों को निकाला है। तुम दोनों भूखे और प्यासे हो, मैं भी भूखा और प्यासा हूं, चलो कहीं चलते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन इंतजाम करने वाला है। एक अंसारी सहाबी रसूल के घर जाते हैं, उनके घर में बैठते हैं, उन्होंने खजूर और जो कुछ उनके पास मौजूद था वो पेश किया। पेश करने के बाद उसको खाने लगे, उतने में जाते हैं एक बकरी ला करके उसको ज़बह करते हैं, उसका सालन बना करके पेश करते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और शेखैन यानी अबू बकर व उमर रजी अल्लाह तआला ने उसको तनावुल फरमाया, आसूदा हो गए। उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं थुम्मा लतुसअलुन्ना यौमा इदिन अनिन नईम, अल्लाह रब्बुल आलमीन तुमसे इन नेमतों के बारे में आखिरत में सवाल करेगा। ये गोश्त, ये साफ व शफाफ खजूर और पानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को न जाने कितने महीनों के बाद नसीब हुआ था, लेकिन जब नसीब होता है तो सबसे पहले जवाबदेही का तसव्वुर, सबसे पहले इस बात का एहसास कि कयामत में जवाब देना है कि ये नेमतें कहां से हासिल हुई, कयामत में अल्लाह रब्बुल आलमीन के सवाल का जवाब देना है कि हमको ये नेमतें कैसे मिली और हमने कैसे इस्तेमाल किया, इस्लामी आदाब का ख्याल किया गया या नहीं किया गया। तो ये तसव्वुर था हमारे असलाफ का, तो उस नबी की पैरवी और उसकी इत्तबा और उसकी इताअत की दावत क्यों ना दी जाए। जिस नबी की ये अजमत है, ये फजीलत है, जिस नबी के बारे में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वाज़ह कर दिया कि ये सैयदुल अंबिया है, इसको सारे के सारे अंबियाए किराम का सरदार बनाया गया, और वो नबी जिस नबी के बारे में हम में से इस दुनिया से गुजरने वाले हर शख्स से ये सवाल किया जाएगा कि तुम्हारा रब कौन है, तुम्हारा दीन क्या है, और तुम उस शख्सियत के बारे में क्या कहते हो जिसको मोहम्मद रसूलुल्लाह कहा जाता था। कब्र में अगर इंसान ने दो सवालों को जवाब दे दिए लेकिन नबी के बारे में जवाब में खरा नहीं उतर सका तो कब्र के दोनों पार्टों को मिला दिया जाएगा और अंधे और बहरे फरिश्ते मुसल्लत कर दिए जाएंगे, जो सर दोनों कानों के दरमियान हमारे सर पर कयामत तक वार करते रहेंगे, और जिसके सर पर वार किया जाएगा वो ऐसी चीख पुकारेगा कि सकलैन यानी इंसान और जिन्नातों के अलावा सारी मखलूकात जहां तक आवाज पहुंचती है उसको सुन करके तिल मिला उठेंगी। तो उस नबी आखिरुज़्ज़मा की दावत इत्तबा और उसकी पैरवी करने की दावत और उसकी पैरवी पर कायम रहने की अपील के लिए मैं आपके सामने हाजिर हुआ हूं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनका ये मकाम है कि आपको शफाअत उज़्मा अता फरमाई गई, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनका ये मकाम है कि आप किसी के लिए बद्दुआ नहीं फरमाते लेकिन मेंबर की पहली सीढ़ी पर चढ़े आपने आमीन कहा, दूसरी सीढ़ी पर चढ़े आपने फिर से आमीन कहा, तीसरी सीढ़ी पर चढ़े फिर से कलमे आमीन आपकी ज़बाने मुबारक पर आया। सहाबे इकराम ने पूछा थी ये तो खिलाफ मामूल है, ऐसा क्यों हुआ, तो आपने फरमाया मेरे पास जिब्रील अमीन आए थे, उन्होंने कहा जो आपका नाम सुने और आप पर दरूद न भेजे उस पर अल्लाह रब्बुल आलमीन की लानत है। तो नबी आखिरुज़्ज़मा का मकाम, आपकी अजमत और आपकी जो पैरवी है, जो तसव्वुर इस्लाम ने पेश किया है उसको समझने की जरूरत है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया
वमा आताकुम अर्रसूल फखुदू वमा नहाकुम अन्हु फंतहू। रसूल तुमको जो कुछ दे उसको ले लो, जिन चीजों से रोके उन चीजों से रुक जाओ। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दूसरी जानिब तंबीह करते हुए फरमाया वमन युशाकिकर रसूल मिन बाद मा तबयन लहुल हुदा ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا। सुन लो कि तुम लोग इस बात पर यकीन और ईमान रखो जिसने नबी आखिर जमा की किसी भी मामले में मुखालिफत की, आपसे बगावत की, आपके तरीके से हट करके जिंदगी गुजारी, आपके तरीके से दूर गया। ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى, इस सूरत में कि उसके सामने तरीका वाज़ह कर दिया गया, उसके सामने कुरान और सुन्नत के मुतालबात वाज़ह कर दिए गए, उसके बावजूद वो शैतानी रास्तों को, दाएं और बाएं के रास्तों को, मातुरीदियत के रास्ते को, इसी तरीके से तकलीद शख्सी, राफिजियत, अशारियत और न जाने कौन कौन से ऐसे रास्तों को इख्तियार करता है जो रास्ते कुरान और सुन्नत की मुखालफत पर मबनी है, जिन रास्तों पर कब्र परस्ती की जाती है, जिन रास्तों पर तावीज गंडे किए जाते हैं, जिन रास्तों पर कब्रों को एक बालिश से ज्यादा ऊंचा किया जाता है, जिन रास्तों पर कब्रों को पक्का किया जाता है, जिन रास्तों पर चल करके कब्रों पर तिलावत का एहतमाम किया जाता है, कब्रों के ऊपर चूना गट किया जाता है, उन पर पौधे लगाए जाते हैं, फूल चढ़ाया जाता है, चादरें चढ़ाई जाती हैं, ये सारे के सारे रास्ते शैतानी रास्ते हैं। लिहाजा अगर किसी ने कुरान और सुन्नत के रास्ते के वाज़े हो जाने के बावजूद नबी आखिरुज़्ज़मा की मुखालफत की तो सुन लें, नुवल्लिही मा तवल्ला, हम उसको उसी रास्ते पर चला देंगे जिस रास्ते पर वो चला है। वनुस्लिही जहन्नम, और उसका ठिकाना जहन्नम होगा। वो उस रास्ते पर चलते चलते शैतान की पैरवी के नतीजे में और दाएं और बाएं के गुमराही वाले रास्तों को इख्तियार करने के नतीजे में जहन्नम रसीद होगा। वसाअत मसीरा, और ये बहुत बुरा ठिकाना है। लिहाजा अगर हमको नजात चाहिए, हमको कामयाबी चाहिए, हम इस बात के ख्वाहिशमंद हैं कि दुनिया में भी कामयाब हों, आखिरत में भी कामयाबी हमारे कदम बोस हो, तो ऐसी सूरत में एक ही तरीका है, वो तरीका है वमा आताकुम अर्रसूल फखुदू वमा नहाकुम अन्हु फंतहू, कि रसूल जो कुछ दें उसको ले लो, जिन चीजों से रोके उनसे रुक जाओ। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीन आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ فَإِنْ تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ إِنْ كُنْتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ ذَلِكَ خَيْرٌ وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया ए ईमान वालो, अल्लाह रब्बुल आलमीन की इताअत करो, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करो, वली अमर की इताअत करो। अगर वली अमर कुरान और सुन्नत की रोशनी में चलने का हुक्म देता है, कुरान और सुन्नत की रोशनी में इस्लामी रास्ते की जानिब हिदायत करता है तो उसकी इताअत की जाए। लेकिन वली अमर अल्लाह रब्बुल आलमीन या रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत करने लगे तो ला ताअत लिमखलूक फी मासियतिल खालिक, इस ज़ाब्ते को अल्लाह रब्बुल आलमीन और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस हुक्म को सामने रखा जाए कि किसी भी काम में मखलूक की इताअत नहीं की जाएगी इल्ला ये कि वो काम अल्लाह रब्बुल आलमीन की इताअत में किया जाए। लिहाजा मखलूक की इताअत में खालिक की तौहीन करना, खालिक की नाफरमानी करना ये कतान जायज नहीं। तो फरमाया तीन चीजों का हुक्म दिया गया, फरमाया ए लोगो अल्लाह रब्बुल आलमीन की इताअत करो, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करो, और वली अमर अगर कुरान और सुन्नत और सलफ़े सालहीन के मनहज के मुताबिक चलने का तरीका बताता है, फतवे देता है, अहकामात बताता है, रास्ते की जानिब रहनुमाई करता है तो उसकी इताअत करो।
लेकिन अगर वो कुरान और सुन्नत के रास्ते से हट जाए तो एहतराम के साथ तन्हाई में उसको नसीहत कर दी जाए और उस मामले में उसकी इताअत न की जाए। और उसके बाद फरमाया فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ, और सुन लो अगर तुम्हारे दरमियान किसी भी चीज में इख्तिलाफ हो जाए। शई का लफ्ज यहां पर नकरा इस्तेमाल किया गया है और अरबी जबान में नकरा उमूम के लिए आता है। फरमाया अगर तुम्हारे दरमियान किसी चीज में इख्तिलाफ हो जाए, नमाज के तरीके में, कोई ये कहे कि हनफी नमाज पढ़ी जाए, कोई कहे शाफई नमाज का एहतमाम किया जाए, कोई कहे कि हम्बली तरीके से नमाज पढ़ी जाए, कोई कहे मालिकी तरीका इख्तियार किया जाए, किसी भी मामले में इख्तलाफ हो जाए, जक़ात के मसाइल में, हज बैतुल्लाह के मसाइल में, क़याम सलात के मसाइल में, जक़ात की अदायगी के मसाइल में, कुरान मजीद की तिलावत के मसाइल में, शादी ब्याह के मसाइल में, रहन सहन के मसाइल में, उठने बैठने के मसाइल में, तआमुल करने के मसाइल में, तिजारत करने के मसाइल में, पानी पीने और खाना खाने के मसाइल में, किसी भी चीज में जर्रा बराबर इख्तलाफ होता है, फरुद्दूहु इलल्लाहि वर्रसूल, तो ऐसी सूरत में वली अमर को निकाल करके बाहर कर दिया गया। फरमाया अपने इख्तलाफात को सिर्फ दो उसूलों से हल कर लो, वो है अल्लाह रब्बुल आलमीन की इताअत और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत। अपने इख्तलाफात को हल करने का यही एक तरीका है कि कुरान और सुन्नत के मुताबिक अपने मसाइल को हल किया जाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया इन कुंतुम तुमिनून बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, अगर तुम अल्लाह रब्बुल आलमीन पर और यौम आखिरत पर ईमान रखते हो तो इस उसूल को इख्तियार कर लो, और अगर नहीं रखते तो किसी की तकलीद करो, कोई सी भी नमाज अदा करो, चाहे हनफी नमाज अदा करो, शाफई पढ़ो, मालिकी पढ़ो, हम्बली पढ़ो, लेकिन अगर तुम इस बात पर ईमान नहीं रखते तो न तुम्हारी नमाजों का कोई नतीजा है, न इबादात का कोई नतीजा है। अगर इन बातों पर ईमान रखते हो तो तुमको मुहम्मदी नमाज और मुहम्मदी तरीके का एतबार करना होगा, तुमको देखना होगा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आमीन कैसे कहते थे, तुमको देखना होगा कि वजू के आदाब और तरीके आपने कैसे बताए, तुमको देखना होगा कि आप अजान और इकामत कैसे कहते थे, तुमको देखना होगा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज में कहां कहां रफलदैन करते थे, आपकी उंगलियां कहां मिली होती थी, कहां थोड़ी खुली होती थी, कहां मुकम्मल फैली होती थी, आपकी निगाहें कहां होती थी, तिलावत की कैफियत क्या होती थी, रुकू की कैफियत क्या होती थी, सजदा कैसा होता था, सलाम कैसे फेरते थे, तिलावत की कैफियत क्या होती थी, सहाबे इकराम आपके पीछे नमाजें कैसे अदा करते थे, अगर सहव हो जाता था तो सजदे सहव को कैसे अंजाम दिया जाता था, ये सारी की सारी चीजें अगर तुमको अल्लाह रब्बुल आलमीन पर और यौम आखिरत पर ईमान है तो ये सारे के सारे मामलात कुरान और सुन्नत की रोशनी में तय करने होंगे, उसके मुताबिक जिंदगी गुजारनी होगी, वरना तुम कभी कामयाब नहीं हो सकते। अल्लाह रब्बुल आलमीन का फरमान है فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَن نَمْرِ أَن تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ, जो लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत करते हैं, आपके मामलात में, आपके अहकामात में, आपकी पैरवी में कोताही का शिकार होकर के कुरान और सुन्नत के खिलाफ चलते हैं, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि उनके ऊपर अनकरीब कोई अजाब नाजिल किया जाएगा और बहुत मुमकिन है कि वो किसी फसाद का शिकार होकर के तबाह बर्बाद कर दिए जाएं। तो नबी आखिर जमा की पैरवी और आपकी इताअत का हुक्म इस वजह से दिया जाता है कि यही राह नजात है, इसके अलावा हमारे लिए कोई चीज राह नजात नहीं। और शेखुल इस्लाम अल्लामा इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं अपनी किताबों के अंदर, इस रिवायत को उन्होंने नकल किया है और रिवायत की सनदें मुख्तलिफ सनदों से तकवीत हासिल करके सही के दर्जे तक पहुंच जाती हैं। कहते हैं कि बाद सहाबे इकराम या बाद अफराद आए, इब्ने उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा
और इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला के पास और आ करके उनसे कहा कि आप एक सवाल का जवाब दें। सवाल यह है कि हज तमत्तु अफजल है कि हज क़िरान अफजल है। उन्होंने फरमाया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज तमत्तु को अफजल करार दिया। सवाल करने वाले ने फिर से सवाल किया और ये भी कहा कि आपके वालिद यानी उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला और इस्लाम के पहले खलीफा अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला ये लोग तो हज क़िरान को अफजल करार देते थे, तो आप बताएं कि हज क़िरान अफजल है कि हज तमत्तु अफजल है, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज क़िरान अंजाम दिया था और वफात से पहले आपने फरमाया कि अगर मैं आइंदा हज करूंगा तो तमत्तु के तरीके पर करूंगा, लिहाजा हज तमत्तु अफजल करार पाया। साइल ने दोबारा कहा कि हज तमत्तु अफजल है कि हज क़िरान अफजल है। जवाब देने वाले सहाबी रसूल ने कहा कि हज तमत्तु अफजल है। साइल ने अपनी बात फिर से दोहराई, फिर से सवाल किया। जवाब देने वाले सहाबी रसूल ने फिर से कहा कि हज तमत्तु अफजल है। और उसके बाद जब बार बार ये तकरार होती रही तो इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला और इब्ने अब्बास और जो भी सहाबे किराम थे उन्होंने कहा अकूलू قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, मैं कहता हूं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा फरमाया وتقولون قال ابو بكر وعمر, और तुम लोग कहते हो कि अबू बकर सिद्दीक और उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला का ये फतवा है, ये कौल है। सुन लो कि अगर तुम इसी तरीके पर कायम रहे तो अनकरीब अल्लाह रब्बुल आलमीन आसमान से पत्थरों की बारिश बरसा करके तुमको तबाह बर्बाद कर देगा। यहां मामला था पैरवी करने का इस्लाम के पहले खलीफा और इस्लाम के दूसरे खलीफा की। यहां मामला था दो जायज चीजों में एक चीज को तरजीह और एक चीज को दूसरे नंबर पर रखने का मामला था। यहां हलाल और हराम का मसला नहीं था। यहां कोई मासूम शख्स, कोई गैर मासूम ऐसा शख्स जिसने नबी की सोहबत ना पाई हो उसके जरिए से यह फतवा नहीं मिल रहा था। गुंजाइश मौजूद थी कि कोई किरान करे, कोई तमत्तो करे, लेकिन उसके बावजूद ये कहा गया कि आसमान से पत्थरों की बारिश होगी, तुम लोग तबाह बर्बाद कर दिए जाओगे। और यहां मामला यह है कि हम उन नईमा की तकलीद करते हैं जो न मासूम है, न जिनको नबी की सोहबत मिली, न अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनकी बात को हरफे आखिर करार दिया, उसके बावजूद वो कोई बात कह दें तो ऐसी सूरत में यहां तक कहा जाता है कि वो बात अगर नबी की बात से टकरा जाए जो हमारे इमाम का फतवा है तो इमाम की बात को लिया जाएगा, नबी की बात की तौजीह तावील कर ली जाएगी, माफ फरमाएंगे। कोई इमाम ऐसा नहीं गुजरा जिसने इस हद तक भूख बर्दाश्त की हो, कोई इमाम ऐसा नहीं गुजरा जिसने नबी आखिरुज़्ज़मा का उश्र अशीर भी कुर्बानियां देकर के हमारे लिए इतनी दुआएं की हो, रोया हो, गिड़गिड़ाया हो। इस वजह से हमारी जिम्मेदारी है कि हम शरीयत इस्लामिया की बुनियादों को समझें और हिदायत की उस रिवायत को देखें, उस इबारत को देखें कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह से बाद लोगों ने सवाल किया, बाद शागिर्दों ने इदा कुल्त कौलन व किताबुल्लाह युखालिफु, कि अगर आप कोई बात ऐसी कहें जिसकी मुखालफत कुरान मजीद से हो रही हो, तो उन्होंने फरमाया कि कुरान मजीद को ले लिया जाए, मेरी बात को दीवार पर मार दिया जाए। उसके बाद सवाल करने वाले ने कहा इदा कुल्त कौलन व कौलुर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युखालिफु, अगर कोई बात आप कहें और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात से उसकी मुखालफत हो, तो इमाम मुहतरम ने फरमाया मेरी बात को छोड़ दिया जाए और नबी ये आखिरुज़्ज़मा की बात को इख्तियार करके उसके मुताबिक जिंदगी गुजारी जाए। यहीं पर बस नहीं हुआ, सवाल करने वाले ने कहा इदा قلت قولا وقول اصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم يخالفه, अगर आप कोई बात कहते हैं और सहाबे किराम में से किसी की बात उसकी मुखालफत में जाती है, तो उन्होंने फरमाया कि सहाबी रसूल की बात को ले लो, मेरी बात को छोड़ दो। सारे के सारे अइम्मा किराम का मुत्तफिका अकीदा है इदा सहल हदीस फहुवा मज़हबी, अगर सही हदीस
सही सनद के साथ और सही बात कुरान और सुन्नत की रोशनी में हमारे सामने आ जाए, फहुवा मजहबी, तो वही मेरा तरीका है, वही मेरा मजहब व अकीदा है, वही मेरा मसलक है, उसी के मुताबिक चला जाए। और ये बिदअती और कुरान और सुन्नत की मुखालफत करने वाले अइम्मे किराम को आड़ बना करके दीन में तौजीह व तावील करने वाले, दीन में नई बातें ईजाद करने वाले, दर हकीकत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत की दावेदारी एक जानिब इतनी ज्यादा करते हैं कि ये जाहिर करते हैं कि हम अपने आप की जान दे सकते हैं, सड़कों पर निकल करके नारा लगा सकते हैं, पुलिस से भिड़ सकते हैं, मुजाहिरे कर सकते हैं, लेकिन वो ये दावा नहीं कर सकते कि वो बिदात को छोड़ करके सुन्नत के मुताबिक जिंदगी गुजार करके नबी आखिरुज़्ज़मा से मोहब्बत के एक बुनियादी तकाजे की तकमील करें। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अगर मन इब्तदअ फिल इस्लाम बिदअतन यराहा हसनतन, जिसने इस्लाम में किसी नई बात को ईजाद किया और उस बात को कारे सवाब और नेकी का काम समझा, फकद ज़अमा अन्न रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कद खान, तो गोया उसने ये इत्तेहाम लगाया या इस बात का अज़्म किया, इस बात का अकीदा रखा, नऊद बिल्ला मिन दालिक, कि वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर खयानत का इत्तेहाम लगाता है। क्यों? फरमाते हैं कि लिअन्नल्लाहा यकूल, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन का फरमान है, अल्यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुम अलइस्लाम दीना। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया हज्जतुल वदा के मौके से कि आज हमने तुम्हारे दीन को तुम्हारे लिए मुकम्मल कर दिया, नेमते इस्लाम पर की तुम्हारे ऊपर तकमील कर दी, और इस्लाम को तुम्हारा पसंदीदा मजहब और पसंदीदा दीन और पसंदीदा धर्म करार दिया। लिहाजा इस आयत करीमा के नुजूल के बाद अगर कोई शख्स दीन में किसी बात का इजाफा करता है तो गोया वो इत्तेहाम लगाता है कि अब तक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन चीज़ों को हम तक नहीं पहुंचाया, गोया आपने खयानत की, जबकि इसी हज्जतुल वदा में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबे किराम को मुखातब करके कहते हैं कि तुम लोग बताओ कि क्या मैंने दीन की अमानत को मुकम्मल तरीके से अदा कर दिया, तुम लोग बताओ क्या मैंने दीन के पैगाम को मुकम्मल तरीके से तुम तक पहुंचा दिया, तुम लोग बताओ कि क्या मैंने अपने नबूवत के हुकूक को अदा करके अल्लाह रब्बुल आलमीन की सारी निशानियों को सारे अहकामात को तुम तक पहुंचा दिया। सहाबे इकराम जिनकी तादाद 1 लाख से ज्यादा थी, उन लोगों ने एक जबान होकर के कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप कैसे खयानत कर सकते हैं, आप कैसे किसी बात को छुपा सकते हैं, हम गवाही देते हैं कि आपने सारी की सारी बातों को हम तक पहुंचा दिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आसमान की जानिब इशारा फरमाया और इशारा फरमा करके अल्लाह रब्बुल आलमीन से गोया हुए कि ए रब्बे कायनात, ये सारे के सारे लोग गवाह हैं, मैंने तेरे दीन को पूरी अमानतदारी के साथ इन तक पहुंचा दिया है। लिहाजा इस कदर हसास जिम्मेदारी, इस कदर बड़ी जिम्मेदारी, इस कदर अमानत की अदायगी, इस कदर गवाहियों और सारी की सारी अदायगियों के बाद अगर कोई नबी आखिरुज़्ज़मा की जानिब किसी ऐसी बात को मंसूब करेगा जो बात कुरान और सुन्नत के अंदर मौजूद नहीं है, जिस बात का तस्किरा सहाबे इकराम के अहद मुबारक में नहीं मिलता, तो ऐसी सूरत में गोया वो ये इत्तेहाम लगाता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन की कुछ बातों को छुपा लिया था। इस वजह से हमें सबसे पहले सुन्नत रसूल के मफहूम को, उसके तकाजों को समझना होगा जो कि तौहीद इत्तबा की शक्ल में हमारे सामने होनी चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी, आपकी इत्तबा, आपकी इताअत का तकाजा ये है कि हम सिर्फ और सिर्फ जैसे अल्लाह रब्बुल आलमीन की रुबूबियत, उसकी उलूहियत और उसके अस्माओ सिफात को सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ खास करते हैं, वैसे ही इत्तबा और इताअत को
और तकलीद को सिर्फ और सिर्फ रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खास रखा जाए, उसमें आपका किसी को शरीक न ठहराया जाए, किसी इमाम या मुफ्ती की बात को आपकी बातों पर तरजीह न दी जाए। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह तौबा में इरशाद फरमाया, कुल इन कान आबाउकुम औ अबनाउकुम औ इख्वानुकुम औ अज़वाजुकुम औ अशीरतुकुम औ अमवालुन इक्तरफ्तुमूहा وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين। الله رب العالمين نے فرمایا اے نبی آخر الزمان جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیں کہ ان کان آباؤکم وابناؤکم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله। اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ صحابہ کرام سے اور مسلمانوں سے مخاطب ہو کر کے یہ بات ان تک پہنچا دیں کہ اگر تمہارے آبا و اجداد، تمہارے رشتہ دار، तुम्हारी औलाद, तुम्हारी बीवियां, तुम्हारा सामान तिजारत, तुम्हारे गाड़ी घोड़े, तुम्हारे मकानात, तुम्हारी तिजारत और ये सारी की सारी दुनियावी चीज़ें अगर तुम्हारी नज़र में अहब्ब इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिह व जिहादिन फी सबीलिह, अगर तुम्हारी नज़र में अल्लाह और उसके रसूल से ज़्यादा महबूब हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन के रास्ते में दावत व तबलीग की कोशिशों और दीन के गलबे की कोशिशों से ज्यादा महबूब है, तो ऐसी सूरत में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया फतरब्बसु, अगर तुम बच्चों की जिदों को पूरी करते हो और कुरान और सुन्नत का लिहाज नहीं करते, अगर तुम माँ बाप की बात अल्लाह रब्बुल आलमीन की मुखालफत के बावजूद मानते हो, अगर तुम खानदान वालों की बातों और मुतालबात को कुरान और सुन्नत और इस्लामी तालीमात की मुखालफत के बावजूद तस्लीम करते हो, अगर तुम सामान तिजारत इख्तियार करने में, गाड़ी घोड़े खरीदने में, शादी ब्याह करने में, मकानात तामीर करने में कुरान और सुन्नत से दूरी की जिंदगी गुजारते हो, फतरब्बसु, और इन चीज़ों को अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात पर तरजीह देते हो, फतरब्बसु, तो तुम ठहर जाओ, हत्ता यअती अल्लाहु बिअम्रिह, यहाँ तक कि अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हारे बारे में कोई हुक्म नाजिल फरमा दे, तुमको तबाह बर्बाद कर दे, तुम्हारे ऊपर अजाब नाजिल कर दिया जाए, हत्ता यअती अल्लाहु बिअम्रिह वल्लाहु ला यहदिल कौमल फासिकीन, अल्लाह रब्बुल आलमीन फिस्क व फुजूर करने वाली कौमों को पसंद नहीं फरमाता, जो अपने बच्चों के मुतालबात को, जो अपने खानदान वालों के मुतालबात को, जो अपने घरेलू जिंदगी को, जो अपनी दुनियावी जिंदगी को, सामान तिजारत को, मेल जोल को और दुनिया में तरक्की करने को जो लोग कुरान और सुन्नत पर तरजीह देते हैं, उनको इस आयत करीमा में फासिक कहा गया है कि यही लोग फासिक हैं, और ये वही सुनाई गई है वल्लाहु ला यहदिल कौमल फासिकीन, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन फिस्क व फुजूर करने वाली कौमों को हिदायत नहीं देता। तो नबी ये आखिर जमा जिनका ये मकाम था, ये अजमत थी, जो नबी कई कई महीने तक चूल्हा जिसके घर में नहीं जलता था, जो भूखा रहता था, जिसने हमको यहाँ तक तालीमात दी कि हम लेटे तो लेटने के कौन से आदाब इख्तियार किए जाएं। आज मेडिकल साइंस ने ये प्रूफ कर दिया कि दाहिने करवट लेटने वालों को दिल के दौरे के खदशात और खतरात कम होते हैं। आज मेडिकल साइंस ये प्रूफ करने पर मजबूर है कि सजदे की हालत में अगर इंसान का ब्लड प्रेशर बढ़ जाए तो सजदे की हालत में उसका ब्लड प्रेशर नॉर्मल कैफियत में आता है। आज मेडिकल साइंस ये बात साबित करती है कि आज़ाए वजू जिसको दिन भर में 5 मरतबा रगड़ रगड़ करके हम धोते हैं, इन आज़ाए वजू को और जिस्म के इतने हिस्सों को अगर धोए बगैर छोड़ दिया जाए तो इंसान के जिस्म में आए दिन हजारों बीमारियां दाखिल होंगी
और वो उन बीमारियों से तबाह बर्बाद होकर के हलाक हो जाएगा। इस वजू के जरिए जहां हमारे गुनाह माफ किए जाते हैं, वहीं बहुत सारी बीमारियों से हमको निजात दी जाती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनकी निजी जिंदगी, आपकी घरेलू जिंदगी, आपकी खानदानी जिंदगी, आपकी बहैसियत नबी के जिंदगी, हर नाहिये से हमारे लिए आपकी जिंदगी उस्वा और नमूना है। वो नबी आखिर जमा जिनके घर में सहाबे इकराम कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अगर एक वक्त बेछने हुए आटे की मोटी रोटी नसीब हो जाती थी तो दूसरे वक्त वो रोटी नसीब नहीं होती थी। कई कई महीनों में रोटी मिलती थी लेकिन दिन भर में एक बार उस पर इक्तफा करना पड़ता था। यह कैफियत थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक जिंदगी को अगर देखा जाए तो खंदक के मौके से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब सहाबे इकराम ने अपने अपने कुर्ते उठा करके दिखाया कि हमने भूख और प्यास की शिद्दत के नतीजे में अपने पेट पर पत्थर बांध रखे हैं, तो हमारे प्यारे हबीब जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अपना कुर्ता उठाया तो उस पर दो पत्थर बंधे हुए थे। ये कैफियत थी। हमारे नबी आखिरुज़्ज़मा जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाहु तआला का वाकया है कि उन्होंने देखा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ऐसी चटाई पर आराम फरमा रहे हैं जिस चटाई पर लेटने के नतीजे में आपके मुबारक पहलू पर और पीठ पर चटाई के धंसने के निशानात बन गए। उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाहु तआला देख करके रो पड़ते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुमको कौन सी चीज ने रुला दिया? फरमाया कि हम देखते हैं कि कैसर और किसरा के बादशाह उनको पंखे झलने के लिए दासियां खड़ी होती हैं, वो रेशम के कपड़ों का इस्तेमाल करते हैं, आराम के साथ खाते पीते हैं और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको सैयदुल अंबिया बनाया, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको नेमतें दी, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दुनिया में आपको कामयाबियां अता फरमाई। आपकी ये कैफियत है कि लेटते हैं तो मुबारक पीठ पर निशानात पड़ जाया करते हैं, इस वजह से अपने आराम और आसाइश का थोड़ा सा सामान कर लें। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये नेमतें हमारे लिए आखिरत में हैं, इन लोगों के लिए दुनिया में हैं। और यही इतना नहीं, आपने फरमाया कि अगर मैं चाहूं अल्लाह रब्बुल आलमीन से तलब करूं, दुआ करूं, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझको सोने और चांदी के बर्तन और सोने और चांदी का पलंग और बिस्तर अता कर दे, लेकिन मैं इस बात से वाकिफ हूं कि ये नेमतें हमारे लिए जन्नत में तैयार की गई हैं और इन लोगों के लिए दुनिया में तैयार की गई हैं। सफिया रज़ी अल्लाह तआला फरमाती हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो बिस्तर था वो टाट का बना हुआ था। आज के दौर में जूट का जो बोरा होता है उससे ताबीर किया जा सकता है। कहती हैं कि उसको दोहर करके मैं बिछा दिया करती थी, उस पर आराम फरमाते थे और सुबह जब उठते थे तो निशानात पड़े होते थे। कहती हैं कि एक रात में मैंने सोचा इसको थोड़ा मजीद फैला करके इसकी चार तहें बना दी जाए और उसके बाद बिछा दिया जाए। चार तहें बनाई, चार मरतबा फोल्ड किया, बिछा दिया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पर आराम फरमाया और सुबह उठ करके सबसे पहले पूछते हैं कि क्या मेरा बिस्तर तब्दील किया गया है? शक्लो सूरत वही है, टाट वही है, जगह वही है, कैफियत वही है, सोए उसी पर हैं, लेकिन फरमाते हैं कि क्या मेरा बिस्तर तब्दील किया गया है? सफिया रज़ी अल्लाह तआला फरमाती हैं कि हाँ, बिस्तर तो वही है लेकिन इसमें दो के बजाय चार तहें बना दी गई। आपने फरमाया कि नहीं, इसको उसी कैफियत पर पलट दिया जाए। आज रात में इस बिस्तर के मोटे होने के नतीजे में मुझको अल्लाह की इबादत में खलल पैदा हो गया। यह कैफियत थी नबी आखिरुज़्ज़मा की। तो उस नबी की पैरवी और इताअत की दावत क्यों ना दी जाए जिस नबी ने इतनी सादगी की जिंदगी गुजारी, कुरान और सुन्नत की पैरवी के लिए, हमारे लिए, हमारी हिदायत के लिए दिनों रात रब्बे कायनात से गिड़गिड़ाता रहा, रोता रहा,
अल्लाह रब्बुल आलमीन से भीख मांगता रहा, अल्लाह रब्बुल आलमीन के आगे हाथ उठाए के हाथ उठा करके दुआएं करता रहा। लिहाजा आज मुसलमानों को अगर कामयाबी हासिल करनी है, इस दुनिया में गुलामी और जिल्लत व खारी की जिंदगी से निकलना है, दुनिया में इज्जत व वकार कमाना है, दुनिया में इतनी ताकत पैदा करनी है कि वो दूसरी अकवाम की आंख में आंख डाल करके गुफ्तगू करने की कैफियत में पहुंच जाए, तो उसको सबसे पहले नबी आखिर जमा की पैरवी, उसकी जिंदगी, उसकी सीरत को अपनाना होगा। कपड़े लत्ते, भीड़ भाड़, बेहतरीन मकानात, बेहतरीन गाड़ियां, बेहतरीन साजो सामान, इन चीजों से इंसान को इज्जत वकार नहीं मिलती। इज्जत वकार मिलती है शराफत से, इज्जत वकार मिलती है अखलाकी जिंदगी से, इज्जत वकार मिलती है फितरी जिंदगी से, इज्जत वकार मिलती है रब कायनात को राजी करने से, इज्जत वकार मिलती है रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके को अपनाने से। जो आदमी जितनी सादगी की जिंदगी गुजारे, उसका इज्जत वकार इस दुनिया में आज भी उतना ज्यादा माना जाता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमको नबी आखिरुज़्ज़मा जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करने, आपके तरीके के मुताबिक जिंदगी गुजारने और कुरान और सुन्नत के मुताबिक अपनी जिंदगी को ढालने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमको इस बात की तौफीक अता फरमाए कि हम नई नस्लों की इस्लामी तरबियत करें। ये नई नस्लें, ये नौजवान बच्चे, ये छोटे बच्चे इस बात को समझ सकें कि कुरान और सुन्नत का तकाजा क्या है, ये इस बात को समझ सकें कि इनके घरों की आराम व आसाइश, घरों की चमक दमक, ये मस्जिदों की सादगी के बावजूद मस्जिदों से ज्यादा अफजल नहीं हो सकती। इन बच्चों के जहनों में सीरत रसूल की मोहब्बत को डालना होगा, इन बच्चों के जहनों दिमाग में इताअत रसूल के तकाजों को उतारना होगा, इन बच्चों के जहनों दिमाग में इस्लामी तालीमात से बढ़ करके उसको अपनाने और उसके मुताबिक जिंदगी ढालने के जज्बे को अपनाना होगा। इंसान अगर इस्लामी तरीके पर चलेगा, उसी के मुताबिक नई नस्लों की तरबियत करेगा, तब जाकर के वो कामयाब हो सकता है। और ये कामयाबी बड़ी बड़ी ताकतों के हसद और उनकी दुश्मनी और अदावत के नतीजे में पैदा होने वाले हालात को नाकाम बना देगी। अगर कुरान और सुन्नत की रोशनी में इसको इख्तियार किया गया है, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमको इन बातों पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए, इत्तबाए रसूल के तकाजों की तकमील करने की तौफीक अता फरमाए। हम जब तक जिए तब तक इस्लाम पर जिए, हमारा जब खात्मा हो तो ईमान पर हो। वसल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद अला आलिही वसहबिही वसल्लम, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।